Hello friends, welcome to yet another session of ACCA F2. The topic which we are going to discuss today, it's a quite an important concept and it's a practical concept. अभी तक हमने जितने भी concept किए थे वो सब theoretical थे, but अब हम start करेंगे the practical side of management accounting. So the chapter which we are going to cover today, its name cost classification. In this particular chapter, we will understand how do we classify the cost. So, cost ka classification sikhenge ki hum cost ko kaise classify kar sakte hain different categories mein. Humne last class mein discuss kiya tha different classification of data. Is particular chapter mein hum discuss karenge ki cost ko classify kaise karte hain. But before we understand the classification of cost, let's try to understand some basics of cost. Most of the people who are not sure and not clear about the concept of cost and pricing. So, हमारे लिए बहुत important है जानना पहले कि cost और pricing के बीच में क्या difference है. Cost जब हम किसी चीज को manufacture करते हैं, चाहे वो product हो या service. So, the expenses which we incur to make a product or a service is called cost. The pricing includes profit margin as well. So cost plus profit is equal to pricing. So ultimately, unless and until you know your cost properly, how would we set the pricing for it? So it's important for us to know the exact cost to make a product or a service. अगर आपको अपनी cost properly नहीं पता होगी, तो pricing हमेशा या तो बहुत ज़्यादा होगी या बहुत कम होगी. And both the situations are not good. So in this chapter, first let's try to understand why do we have to have a costing system in place. पहले समझने की कोशिश करते हैं कि costing system की importance क्या है, क्यों important है company के लिए costing का एक proper system होना. So there are three main objective why do we have to have a proper costing system in place. So let's talk about the first purpose, that's called pricing. As we discussed, unless and until we know our cost well, how will we set the pricing for something? So it's important कि हमें proper cost पता होगी product की, और ये important है क्योंकि हमें pricing set करना. So one of the main objective of costing system is to have a pricing. The second importance is cost reduction. Cost reduction is the technique जिसमें हम existing cost को कम करने की कोशिश करते हैं. For example, आज की date में हम एक marker बनाते हैं जिसे बनाने की cost है $5. Now, as we have understood that the equation, the formula to set the pricing is cost plus profit is equal to selling price. अगर आप इसे $5 से कम में बनाएंगे, so what will happen? The profit margin will increase. The selling price has already been decided. If you squeeze your cost, then the profit margin will increase. अगर आपकी cost कम होगी, तो profit बढ़ेगा. तो किसी भी company के लिए motivation है cost को reduce करने का. और cost reduction के लिए हम कुछ techniques discuss करते हैं, जैसे कि target costing, just in time and so on. So, जैसे-जैसे हम levels above जाएंगे, we will be talking about those concepts also. But अभी के लिए हम समझते हैं कि हमें cost reduce करनी है. For example, इस marker को बनाने की cost $5. इसे $5 से $4, $3 के ऊपर लाने के लिए आपको एक proper costing system का होना बहुत जरूरी है. Unless and until you have a proper costing system in place, you cannot reduce the cost. So that is one of the purpose, cost reduction. And finally, cost control. The difference between cost reduction and cost control is cost reduction में हम cost को reduce करते हैं, कम करते हैं. For example, $5 से नीचे लाना is a cost reduction. And the technique under which we want to make sure that the cost does not exceed $5. It's a cost control. Cost control की वो techniques जिसमें हम existing cost को control करते हैं,
ताकि वो अबव ना जाए दैट इज कॉल्ड कॉस्ट कंट्रोल. तो कॉस्ट कंट्रोल की जो हम टेक्निक्स डिस्कस करेंगे दैट में इंक्लूड बजटिंग, दैट में इंक्लूड स्टैंडर्ड कॉस्टिंग एंड सो ऑन. सो एज ऑफ नाउ जो हमारे लिए इम्पोर्टेंस इन चैप्टर की वो हम पढ़ेंगे यहाँ पर बजटिंग एंड स्टैंडर्ड कॉस्टिंग. सो अभी के लिए वी हैव अंडरस्टूड थ्री इम्पोर्टेंट पर्पसेस ऑफ हैविंग अ कॉस्टिंग सिस्टम इन प्लेस: प्राइसिंग, कॉस्ट रिडक्शन एंड कॉस्ट कंट्रोल. नाउ हमें समझ में आ गया है डिफरेंस बिटवीन कॉस्ट एंड प्राइसिंग. हमें ये भी समझ आ गया है कि व्हाई डू वी हैव टू हैव अ प्रॉपर कॉस्टिंग सिस्टम इन प्लेस. अब जो हमने इक्वेशन डिस्कस की थी प्राइसिंग की उसके ऊपर स्लाइटली मोर डिस्कशन बिकॉज इट्स इम्पोर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड. सो लेट्स डिस्कस दैट पार्ट एज वेल. हम बात करते हैं प्राइसिंग की इक्वेशन. तो प्राइसिंग इक्वेशन इज कॉस्ट प्लस प्रॉफिट इज इक्वल टू सेलिंग प्राइस. वी आर वेरी क्लियर अबाउट कॉस्ट. किसी प्रोडक्ट को बनाने के लिए व्हाट यू इनकर इन ऑर्डर टू मेक अ प्रोडक्ट और सर्विस इज कॉल्ड कॉस्ट. सेलिंग प्राइस विच इंक्लूड्स द प्रॉफिट मार्जिन ऑल्सो. अब इस प्रॉफिट का हम दो ब्रेकअप्स करते हैं. वी विल रीक्लासिफाइड इनटू टू पार्ट्स: मार्कअप एंड मार्जिन. अल्टीमेटली एज अ लेमैन इन अ कॉमन लैंग्वेज वी कैन कॉल इट प्रॉफिट. बट हम इसे टेक्निकली अगर समझें तो इसमें दो पोर्शन हो सकते हैं, मार्कअप और मार्जिन. कुछ कंपनीज मार्जिन सेट करती हैं, कुछ कंपनी मार्कअप सेट करती हैं. सो वी नीड टू अंडरस्टैंड बोथ द कॉन्सेप्ट. प्लीज रिमेंबर दैट मार्कअप इज ऑलवेज कैलकुलेटेड ऑन कॉस्ट, व्हेयरएज मार्जिन इज ऑलवेज कैलकुलेटेड ऑन सेल. नाउ लेट मी गिव यू एन एग्जांपल, मे बी यू विल अंडरस्टैंड दिस बेटर. अभी के लिए मार्कअप इज कैलकुलेटेड ऑन कॉस्ट and margin is calculated on sale. Now, let's say किसी product को बनाने की cost है 100 pound. So cost is 100 pound. हमें कहा गया है कि company जो है वो markup set करती है 10% का और markup add करके selling price determine किया जाता है. तो our equation is cost plus profit is equal to selling price. Markup is always calculated on sale. Our cost is 100 pound. 10% of 100 pound is 10. So our selling price is going to be 110 pound. This is how we decide the profit when it comes to markup. Ab second situation ki baat karte. We got the cost of 100 pound. बट अब की बार यहां पर कहा गया कि मार्जिन 10% है. सो अर्लियर हम बात कर रहे थे मार्कअप की, अब हम बात कर रहे हैं मार्जिन की. मार्जिन सेल्स पे निकाला जाता है. अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो वी डोंट नो हाउ मच इज द सेल. तो लेट्स अज्यूम सेल एज एक्स. सो आर फॉर्मूला इज गोइंग टू बी 100 पाउंड प्लस. Now, अब आप 10% 100 का कैलकुलेट नहीं करेंगे क्योंकि मार्जिन सेल्स पे निकलता है. सेल्स हमें पता नहीं कितना है. तो लेट्स अज्यूम सेल्स एज x. अगर सेल्स x है तो मार्जिन उसका 10% है. दैट मीन्स 10% ऑफ x पॉइंट 10x. सो लेट्स राइट दिस इक्वेशन एज 100 प्लस पॉइंट 10x इज इक्वल टू x. हमने सिंपली सेलिंग प्राइस को x अज्यूम कर लिया और चूंकि मार्जिन सेल्स पे निकलता है तो x का 10% इज 0.10x. इसको सॉल्व करते हैं तो 100 इज इक्वल टू 0.9x, ये वहां जाके माइनस हो जाएगा. तो हम x की वैल्यू निकाल सकते हैं, दैट इज 100 डिवाइडेड बाय 0.9. सो दिस इज हाउ वी कैलकुलेट द मार्जिन. सो आई एम श्योर अब आपको समझ में आ गया होगा द डिफरेंस बिटवीन मार्कअप एंड मार्जिन.
it's a very small concept but quite an important concept for exam. So please remember, जब भी आप next time margin word सुने तो आपको पता होना चाहिए कि margin sales पे निकलता है और markup cost पे निकलता है. So this is how we calculate markup and margin. Now, once we have understood the difference between cost and pricing, we understood the concept of profit in terms of markup and margin. We also understood what is the purpose of having costing system. अब हम कॉस्ट की कुछ क्लासिफिकेशन की बात करते हैं. एक कॉस्ट कई तरीके से क्लासिफाई की जा सकती है पर कॉस्ट टोटलिटी में सेम ही रहेगी, बस उसका क्लासिफिकेशन चेंज हो जाएगा. फॉर एग्जाम्पल, आप एक स्टूडेंट हैं, आपको एक रो में खड़ा किया गया जो लोकेशन के हिसाब से थी. सेकेंड रो वॉज विथ योर एजुकेशन, थर्ड रो विथ से योर हाइट. So you will remain same, it's just that your classification is different now. So similarly, here we are talking about same cost but the classification may be different. So let's see different classification of cost. Let's try to bifurcate the cost as per nature first. Let's see how do we classify the cost. कॉस्ट के तीन इंपॉर्टेंट एलिमेंट होते हैं, मटेरियल, लेबर एंड ओवरहेड. किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस को बनाने के लिए आपको रॉ मटेरियल की जरूरत होती है, आपको लेबर की जरूरत होती है और कुछ एक्सपेंसेस होते हैं विच यू इनकर टू मेक अ प्रोडक्ट और अ सर्विस. So we can say that cost can be classified as material, labor and overhead. So this is first classification. Whenever we talk about cost, it should come to our mind that cost may have three elements: material, labor and overhead. So this is how we classify the cost with first classification. So that was our first classification. अब सेम कॉस्ट को हम फिर से क्लासिफाई करेंगे, इस बार डिफरेंट तरीके से. दिस टाइम द क्लासिफिकेशन इज फिक्स्ड कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट एंड सेमी वेरिएबल कॉस्ट. Now let me explain all three cost one by one. सबसे पहले हम बात करते हैं fixed cost. एक cost कई तरीके से variable हो सकता है. A cost which changes exactly with the level of production, it's a variable cost. A cost which does not change with production, it's a fixed cost. For example, आपके पास एक फैक्ट्री है जिसका आप रेंट देते हैं. इस फैक्ट्री में चाहे आप एक यूनिट बनाएं, 100 यूनिट्स बनाएं, 500 यूनिट्स बनाएं या 0 यूनिट्स बनाएं, हाउ मच रेंट विल यू बी पेइंग फॉर दिस? द सेम व्हाट यू आर पेइंग. दैट मींस द प्रोडक्शन व्हाट यू डू इनसाइड द फैक्ट्री डज नॉट इम्पैक्ट द कॉस्ट ऑफ योर फैक्ट्री रेंट एंड दैट इज व्हाई दिस कॉस्ट इज कॉल्ड फिक्स्ड कॉस्ट. It remains fixed. Let's say you are paying $10,000 for the factory rent. Whether you make anything or you don't make anything, you will still be paying $10,000 as a rent for the factory. So this cost does not change with the level of activity or level of production. That is why this cost is called fixed cost. The example of fixed cost would be the rent of office, anything which is fixed in nature, it's a fixed cost. But fixed cost forever fixed nahi rehti. Koi bhi cost long run mein fixed nahi hoti. Agar hum rent ki bhi baat kare, to let's say landlord ne ek saal ke liye rent fix kar diya. Uske baad kya hoga? Rent will go up, fir stable ho jayega kuch time ke liye, fir it will go up, fir stable ho jayega. Ye niche bhi ja sakta. But end of the day, ये cost किस चीज से impact हो रही है? Time से, ना कि production से.
तो इसीलिए हम फिक्स्ड कॉस्ट को पीरियड कॉस्ट भी कहते हैं बिकॉज द कॉस्ट वेरीज विद टाइम पीरियड एंड नॉट विद द वॉल्यूम. फिक्स्ड कॉस्ट नेवर चेंजेस विद द वॉल्यूम और प्रोडक्शन, इट चेंजेस विद द टाइम. दैट्स व्हाई sometimes also called period cost. So I hope we are clear about this cost. Now next cost which we are going to discuss is variable cost. A cost which changes exactly with the level of production, it's a variable cost. Now let's talk about variable cost. जब आप एक unit बनाएंगे किसी product की, तो raw material कितना खरीदेंगे? For one unit, you make 10 units. How much raw material will you buy? For 10 units and so on. So cost will changes with what? The volume, the quantity. Another example could be, agar main ek student ko book doon, to book price multiplied by number of student, that's one. Let's say book price is 2000 rupees. So how much will be my variable cost? 2000 multiplied by 1 is equal to 2000. अगर मैं 5 स्टूडेंट्स को दूं तो 2000 मल्टीप्लाइड बाय 5 10000. दैट मींस बुक का प्राइस चेंज नहीं हो रहा पर यूनिट, बट टोटलिटी में कॉस्ट चेंज हो रही है. सो अ कॉस्ट व्हिच डज नॉट चेंज विद टाइम बट चेंजेस विद क्वांटिटी और वॉल्यूम, वी कॉल दैट वेरिएबल कॉस्ट. क्लियर? नाउ लेट्स टॉक अबाउट दिस कॉस्ट कॉल्ड सेमी वेरिएबल कॉस्ट. जैसे कि नाम से पता चलता है इसमें वेरिएबल कॉस्ट है बट सेमी है, यानी कि कुछ पोर्शन इस कॉस्ट का फिक्स्ड है और कुछ पोर्शन इस कॉस्ट का वेरिएबल है. लेट्स टॉक अबाउट सेमी वेरिएबल कॉस्ट. एग्जांपल बिल्कुल आम, हम अपनी डे टू डे लाइफ से एग्जांपल खाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल. सपोज आप 30 डेज के लिए कोई हॉलीडे पे चले गए, आपने घर बंद कर दिया, क्या आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल जीरो आता है? एक फिक्स अमाउंट तो आता ही आता है, चाहे आप यूज करें या ना करें. तो उसका एक पोर्शन तो फिक्स्ड है और रिमेनिंग बिल आता है कंजप्शन पर. आप जितनी यूनिट्स यूज करते हैं उतना ही बिल पे करते हैं. सो इलेक्ट्रिसिटी बिल इज व्हाट? सेमी वेरिएबल कॉस्ट. द अनदर एग्जांपल ऑफ सेमी वेरिएबल कॉस्ट वुड बी डेटा यूजेस इन योर फोन. आपने एक डेटा प्लान लिया अपने फोन के लिए 500 रुपीस में 5 GB. After 5 GB क्या होगा? Per KB पे बिलिंग होगी. That means एक पोर्शन फिर से फिक्स था, रिमेनिंग पोर्शन वेरिएबल. That is why it's called semi-variable cost. A cost which has some portion as a fixed cost and some portion as a variable cost. That is why it's called semi-variable cost. So I'm sure you have understood the concept of fixed cost, variable cost and semi-variable. A cost which does not change with level of production is a fixed cost. A cost which directly proportionate to the level of production is a variable cost. A cost which has both fixed as well as variable component, we call that semi-variable cost. Now, once we have understood these three, अब इन्हीं चीजों का एक graphical presentation देखते हैं. How do we put these costs on a graph? So let me write some graph and let's see how does it work out. सबसे पहले हम fixed cost को draw करते हैं. Zero x-axis पे let's write units. Zero y-axis पे हम cost को लिख देते हैं. अब आप यहाँ units draw कर लीजिए 5, 10, 15, 20 and so on. हमने फिक्स्ड कॉस्ट के बारे में डिस्कस किया था कि ये कॉस्ट प्रोडक्शन से चेंज नहीं होती. तो लेट्स से आपकी कॉस्ट 10,000 है, तो इसकी लाइन पैरेलल बनेगी जीरो एक्स एक्सिस की. वो इसलिए बिकॉज नो मैटर हाउ मच यू प्रोड्यूस योर कॉस्ट विल रिमेन सेम. सो दिस इज हाउ फिक्स्ड कॉस्ट का लाइन बनेगी. दैट मींस इट विल ऑलवेज बी पैरेलल टू जीरो एक्स एक्सिस इफ जीरो एक्स एक्सिस टॉक्स अबाउट यूनिट. ये स्ट्रेट लाइन होगी, पैरेलल होगी जीरो एक्स एक्सिस के, इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा क्योंकि ये फिक्स रहती है किसी भी लेवल ऑफ एक्टिविटी. अब हम लाइन ड्रॉ करते हैं वेरिएबल कॉस्ट.
वेरिएबल कॉस्ट वो कॉस्ट है जो प्रोडक्शन के सेम प्रोपोर्शन में चेंज होती है. तो यहाँ उन्होंने लिखा 5, 10, 15, 20 एंड सो ऑन. जैसे जैसे प्रोडक्शन बढ़ेगा द वेरिएबल कॉस्ट विल गो अप, तो वेरिएबल कॉस्ट की लाइन अपवर्ड होगी, और जैसे जैसे प्रोडक्शन डाउन जाएगा इसकी लाइन डाउनवर्ड हो जाएगी. आप कुछ बुक्स में स्लाइटली कर्वी भी देख सकते हैं कुछ इस तरह से, तो देन ऑल्सो उसका ट्रेंड अपवर्ड या डाउनवर्ड ही रहेगा, क्योंकि जैसे जैसे प्रोडक्शन गोज अप द कॉस्ट गोज अप, द प्रोडक्शन गोज डाउन कॉस्ट गोज डाउन. तो वेरिएबल कॉस्ट विल बी ईदर अपवर्ड और इट विल बी डाउनवर्ड. सो इफ यू हैव टू ड्रॉ दिस इट लुक्स लाइक दिस. आई होप वी आर क्लियर अबाउट दिस. एंड फाइनली लेट्स मेक अ सेमी वेरिएबल कॉस्ट. जैसे कि हमें पता है इस कॉस्ट का कुछ पोर्शन फिक्स्ड होता है कुछ वेरिएबल होता है, तो अप टू एन एक्सटेंट विल बी फिक्स्ड एंड इट विल गो अप बिकॉज फिक्स्ड प्लस वेरिएबल. ये लाइन डाउनवर्ड भी हो सकती है अपवर्ड भी हो सकती है बिकॉज इट्स जस्ट लाइक अ वेरिएबल कॉस्ट. सो दिस इज हाउ आवर लाइंस लुक लाइक, फिक्स्ड कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट एंड सेमी वेरिएबल कॉस्ट. सो आई एम श्योर बाय नाउ वी हैव अंडरस्टूड दिस क्लासिफिकेशन ऑफ. अब हम एक और टाइप की कॉस्ट की बात करते हैं जो स्टेप्स की तरह दिखती है, स्टेयर्स की तरह दिखती है, सीढ़ियों की तरह दिखती है. एज वी डिस्कस्ड लॉन्ग रन में देयर इज नो कॉस्ट कॉल्ड फिक्स्ड कॉस्ट. व्हाट हैपेंस आफ्टर सम टाइम द फिक्स्ड कॉस्ट आल्सो गोज अप. अगर हम इसे ग्राफिकल प्रेजेंटेशन दें टाइम पीरियड पे इट मे लुक लाइक अ स्टेयर्स. So, probably this may look like this. Let's say, एक साल के लिए आपका रेंट इतना था, उसके बाद ऊपर गया, फिर एक साल के लिए स्टेबल हो गया, फिर ऊपर गया, फिर स्टेबल हो गया. Isn't that look like stairs? इसीलिए इसे कहते हैं stepped fixed cost. Step fixed cost which goes up in steps. एक के बाद एक step लेता है और cost बढ़ती है. Cost reduced भी हो सकती है but then also it will look like a step only. That's called step fixed cost. ये fixed cost का ही classification. So this is how we have to put it on the graphs. Please remember in examination sometimes graphs can be given to you and they may ask question on it. पहली चीज आपको ग्राफ ड्राफ्ट करना आना चाहिए. सेकेंडली आपको ग्राफ को रीड करना आना चाहिए. फॉर एग्जाम्पल आपको अगर ये ग्राफ देखकर पूछे कि ये लाइन क्या इंडिकेट करती है तो आपको बताना चाहिए इसे वेरिएबल कॉस्ट लाइन, ये स्टेप फिक्स्ड कॉस्ट है एंड सो ऑन. सो ग्राफ को रीड करना बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर एग्जामिनेशन. एंड आई वुड सजेस्ट कि जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो खुद ग्राफ बनाकर प्रैक्टिस करें. जब तक आप खुद नहीं बनाएंगे यू विल नेवर बी परफेक्ट इन ग्राफ्स. So, ये हमारा सेकेंड क्लासिफिकेशन हो गया कॉस्ट का, फिक्स्ड, वेरिएबल एंड सेमी वेरिएबल. अब तक हमने दो क्लासिफिकेशन पढ़े, पहला मटेरियल, लेबर एंड ओवरहेड एंड सेकेंड वन फिक्स्ड, सेमी वेरिएबल एंड वेरिएबल. सो हमने दो क्लासिफिकेशन कॉस्ट के पढ़े. अब हम पढ़ते हैं थर्ड क्लासिफिकेशन ऑफ कॉस्ट. अब हम थर्ड क्लासिफिकेशन बात करते हैं कॉस्ट की. सेम कॉस्ट जिसको पहले आप मटेरियल, लेबर, ओवरहेड में बात कर कर रहे थे, फिर हमने फिक्स वेरिएबल, सेमी वेरिएबल में देखा, अब ये एक और क्लासिफिकेशन. अब इस बार हम कॉस्ट को बांटेंगे प्रोडक्शन कॉस्ट एंड नॉन प्रोडक्शन कॉस्ट. प्लीज रिमेम्बर कि ये जितने भी हम क्लासिफिकेशन अभी इस क्लास में पढ़ रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है आगे के हर चैप्टर के. तो इस चैप्टर को बहुत ध्यान से समझिएगा. प्रोडक्शन कॉस्ट को हम फैक्ट्री कॉस्ट भी कहते हैं. ये कॉस्ट वो कॉस्ट है जो प्रोडक्शन से रिलेटेड है. एनीथिंग विच इज डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रिलेटेड टू अ प्रोडक्शन वी कॉल दैट प्रोडक्ट कॉस्ट और अ फैक्ट्री कॉस्ट. एनीथिंग which is not related to production directly or indirectly is called non-production cost.
the example of non-production cost could be marketing cost, administration cost. All these costs are not related to production. For example, आपकी एक फैक्ट्री है और एक ऑफिस है. अब ऑफिस में जो आपने फर्नीचर रखा है उसका डेप्रिसिएशन, उसका प्रोडक्शन से कोई लिंकेज ही नहीं. आप प्रोड्यूस करें या ना करें, यू विल एंड अप पेइंग द सेम थिंग. तो वो नॉन प्रोडक्शन कॉस्ट है. सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन इज अ नॉन प्रोडक्शन कॉस्ट. सो ये क्लासिफिकेशन हो गया प्रोडक्शन एंड नॉन प्रोडक्शन. अब इस प्रोडक्शन कॉस्ट को रीक्लासिफाइड करते हैं एक और बार, डायरेक्ट कॉस्ट एंड इनडायरेक्ट कॉस्ट. नाउ लेट्स अंडरस्टैंड दिस. अ कॉस्ट विच इज डायरेक्टली आइडेंटिफाइबल ऑन अ प्रोडक्ट इट्स कॉल्ड डायरेक्ट कॉस्ट. फॉर एग्जाम्पल, हमने एक मार्कर बनाया. इस मार्कर के लिए जो आपने रॉ मटेरियल खरीदा वो डायरेक्ट कॉस्ट है. लेबर जो सिर्फ ये मार्कर ही बनाती है उन्हें डायरेक्ट कॉस्ट कह सकते हैं. अब इनडायरेक्ट कॉस्ट की बात करते हैं. इनडायरेक्ट कॉस्ट इज अ कॉस्ट विच इज नॉट डायरेक्टली लिंक्ड टू एनी पर्टिकुलर प्रोडक्ट और अ सर्विस. ये मार्कर जिस फैक्ट्री में बनता है उसमें और बहुत सारे प्रोडक्ट बनते हैं. इस फैक्ट्री में एक सुपरवाइजर है, उसकी सैलरी जाती है. उसकी सैलरी इज अ इनडायरेक्ट कॉस्ट. उसे आप किसी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट से लिंक नहीं कर सकते बिकॉज ही इज सुपरवाइजिंग मेनी प्रोडक्ट. अब सेम एग्जाम्पल लेते हैं. एक फैक्ट्री है जिसमें 10 प्रोडक्ट बनते हैं. इस फैक्ट्री का रेंट इज एन इनडायरेक्ट कॉस्ट बिकॉज रेंट तो पूरी फैक्ट्री का दिया जाता है. उसमें आप एक प्रोडक्ट बनाए, 10 प्रोडक्ट बनाए. सो अल्टीमेटली ये इनडायरेक्ट प्रोडक्शन कॉस्ट है बिकॉज इट इज अ फैक्ट्री. इट्स अ प्रोडक्शन कॉस्ट बट इनडायरेक्ट. अगर ये ऑफिस का रेंट होता तो ये नॉन प्रोडक्शन कॉस्ट हो जाता. तो प्लीज अंडरस्टैंड कि कोई भी ऐसी एक्सपेंस जो प्रोडक्शन से रिलेटेड है वो प्रोडक्शन कॉस्ट में आती है. ऐसी कोई भी कॉस्ट जो प्रोडक्शन से नहीं, बिल्कुल भी रिलेटेड नहीं है, नॉन प्रोडक्शन में आती है. अब प्रोडक्शन में फिर से दो क्लासिफिकेशन है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट. इनडायरेक्ट कॉस्ट जो डायरेक्टली आइडेंटिफाइबल नहीं है, लिंक्ड नहीं है एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट से. डायरेक्ट कॉस्ट जो एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट से डायरेक्टली लिंक्ड है उसे डायरेक्ट प्रोडक्शन कॉस्ट कहते हैं. इनके कुछ और नाम भी हैं. डायरेक्ट कॉस्ट को हम प्राइम कॉस्ट भी कहते हैं. प्लीज इनके दूसरे नाम भी याद रखिएगा. सम टाइम इन एग्जामिनेशन दे मे यूज अ डिफरेंट टर्म, सो यू शुड नॉट गेट कंफ्यूज्ड. द डायरेक्ट कॉस्ट और प्राइम कॉस्ट इज वन ऑफ द सेम थिंग. इनडायरेक्ट कॉस्ट कैन ऑल्सो बी कॉल्ड ओवरहेड. सो हमने ये क्लासिफिकेशन पढ़ा, इसको एक बार बहुत ध्यान से फिर से समझते. टोटल कॉस्ट के दो पोर्शन हो सकते हैं, प्रोडक्शन कॉस्ट, नॉन प्रोडक्शन कॉस्ट. प्रोडक्शन कॉस्ट को फैक्ट्री कॉस्ट भी कहते हैं. फैक्ट्री कॉस्ट को फिर से क्लासिफाई करते हैं डायरेक्ट कॉस्ट और प्राइम कॉस्ट और इनडायरेक्ट कॉस्ट ओवर. अब इसी ग्राफ को नीचे से ऊपर लेके चलते हैं. द प्राइम कॉस्ट प्लस ओवरहेड इज इक्वल टू टोटल फैक्ट्री कॉस्ट. द टोटल फैक्ट्री कॉस्ट प्लस नॉन प्रोडक्शन कॉस्ट इज इक्वल टू टोटल कॉस्ट. ये क्लासिफिकेशन अपवर्ड डाउनवर्ड बोथ आपको आना चाहिए. इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड. इनफैक्ट ऑल थ्री क्लासिफिकेशन व्हाट वी डिस्कस आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड. सो आई एम श्योर वी हैव अंडरस्टूड दिस क्लासिफिकेशन एज वेल. अब हम बात करते हैं इस डायरेक्ट कॉस्ट इनडायरेक्ट कॉस्ट पे स्लाइटली. अब ये जिस फैक्ट्री में बनता है उस फैक्ट्री का रेंट कहाँ बेयर करेगा? अल्टीमेटली जो भी कंपनी प्रोडक्ट एंड सर्विस बनाती है उसकी सारी की सारी कॉस्ट अल्टीमेटली कस्टमर को ही ट्रांसफर होती है. कुछ ब्रांड्स जो बहुत एक्सपेंसिव हैं जैसे नाइकी या एप्पल और अदर ब्रांड, वो इतने एक्सपेंसिव इसलिए हैं बिकॉज दे स्पेंड टू मच ऑन क्वालिटी. पर वो क्वालिटी को बनाने की कॉस्ट अल्टीमेटली कहाँ ट्रांसफर करते हैं? आपको एज ए कस्टमर. सो सिमिलरली जब एक कंपनी फैक्ट्री का रेंट देगी तो फैक्ट्री का रेंट रिकवर किससे करेगी? कस्टमर से. कस्टमर से रिकवर करने के लिए उस रेंट को प्रोडक्ट की प्राइस में ऐड होना बहुत जरूरी है, यानी कि हमें उसे कॉस्ट में ऐड करना बहुत जरूरी है. और उसी कॉस्ट में ऐड करने के लिए
we will be talking about indirect cost in detail. Direct cost तो directly identifiable है, आपने decide कर लिया कि आपने इस marker के ऊपर कितना खर्चा किया। उस फैक्ट्री के रेंट जिसमें मल्टीपल प्रोडक्ट बनते हैं फैक्ट्री में, उनके लिए हमें डिफरेंट मेथड यूज करना पड़ता है सो दैट वी कैन अपोर्शन द इनडायरेक्ट कॉस्ट ऑन द प्रोडक्ट एंड द सर्विस। तो उसके लिए हम दो मेथड्स डिस्कस करेंगे आगे जाकर। पहला मेथड एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग एंड सेकेंड मेथड ABC। एबीसी की फुल फॉर्म है एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग। तो ये दो मेथड हम आगे जाके पढ़ेंगे, एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग एंड एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग। सो अभी के लिए हमने ये क्लासिफिकेशन डिस्कस किया, आगे के चैप्टर्स में हम इनके ऊपर फर्दर डिस्कशन करेंगे। तो विद दिस वी आर डन विद द क्लासिफिकेशन ऑफ कॉस्ट। हमने कॉस्ट की तीन क्लासिफिकेशन पढ़े, पहला मटीरियल लेबर ओवरहेड, सेकेंड फिक्स्ड सेमी वेरिएबल वेरिएबल, and third production and non-production, and production cost can further be reclassified as direct and indirect. So ये cost का classification है। अब कुछ और terms जो इस chapter में use की गई हैं, उन्हें briefly discuss कर लेते हैं, and then we'll be done with this chapter called cost classification. अब हम बात करते हैं एक concept की, जिसे कहते हैं coding. Cost को code करना बहुत जरूरी। That's what we call coding. एक कंपनी में हर कॉस्ट, चाहे वो एक्सपेंसेस हो, रेवेन्यू हो, असेट एंड लाइबिलिटी, उन्हें कुछ नंबर्स दे दिए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम बात कर सकते हैं एक कॉन्टिन्यूटी में कुछ कोडिंग हो सकती है, जैसे कि 0000 से 9999, ये एक कोड हो गया। इसके अंदर आप सारी कॉस्ट दिखा सकते हैं बिटवीन दीज नंबर्स, कोई भी नंबर्स हो सकते हैं इनके बीच के, ये कोडिंग का सिस्टम। सेकंड सिस्टम हो सकता है कि जितने भी असेट्स हैं वो 1100 से 2000 के बीच में होंगे एंड ऑल द लायबिलिटीज विल बी 2001 टू 3000 एंड सो ऑन। तो These kind of codes are generally given inside the company. जब आप जॉब करेंगे तो आपको पता चलेगा कि कंपनी किसी तरह कॉस्ट कोड यूज करती है, rather than calling them by name, उनका नाम लेने की बजाय they use the codes to represent the cost. So that is one more concept we discuss, coding of cost. अब हम एक और concept discuss करते हैं जिसको कहते हैं responsibility centers. एक कंपनी में, बहुत बड़ी कंपनीज जो ग्रुप कंपनीज होती हैं उनके नीचे बहुत सारी कंपनीज होती हैं। फॉर एग्जांपल टाटा ग्रुप, टाटा एक बहुत बड़ा ग्रुप है, लेकिन टाटा ग्रुप में कई सारी एंटिटीज आती हैं, जैसे टाटा मोटर्स, टीसीएस, जो रिटेल सेगमेंट है जिसमें आता है शॉपर स्टॉप, तानिश्क एंड ऑल। तो ऐसी बहुत सारी एंटिटीज हैं जिनका मेजर एक बड़ा ग्रुप है टाटा ग्रुप, एंड दीज डिफरेंट लीगल एंटिटीज कम बिलो टाटा ग्रुप। अब हर एंटिटी के अपनी कॉस्ट, रेवेन्यू, असेट, लाइबिलिटीज होती हैं। इट्स इम्पॉर्टेंट कि उन्हें रिस्पॉन्सिबल बना दिया जाए अपने अपने डिपार्टमेंट, अपने अपने कंपनी की परफॉर्मेंस के लिए, और इसी को हम कहते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर्स, ताकि हर एंटिटी या हर डिपार्टमेंट, एक बड़ी कंपनी में कई सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं, तो वो डिपार्टमेंट रिस्पॉन्सिबल होंगे अपनी ओन डिटेल्स के लिए। तो हम डिस्कस करते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर। एक कंपनी में डिफरेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर्स हो सकते हैं। फर्स्ट इज रेवेन्यू सेंटर, नेक्स्ट इज कॉस्ट सेंटर, थर्ड प्रॉफिट सेंटर एंड लास्ट इन्वेस्टमेंट सेंटर। लेट्स टॉक अबाउट रेवेन्यू सेंटर फर्स्ट। एक सेंटर
जो एक डिपार्टमेंट हो सकता है, डिवीजन हो सकता है, कोई लीगल एंटिटी हो सकती है, विच इज रिस्पॉन्सिबल टू क्रिएट सेल और रेवेन्यू, इसको रेवेन्यू सेंटर। उस डिपार्टमेंट में कितनी सेल होती है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी टू जनरेट मोर सेल माइट कम अंडर रेवेन्यू सेंटर। कॉस्ट सेंटर इज अ सेंटर विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द कॉस्ट ऑफ दैट कंपनी और डिपार्टमेंट। डिफरेंट कॉस्ट लाइक सैलरी, प्रिंटिंग, बहुत सारे कॉस्ट हेड्स हो सकते हैं, उनके लिए जो रिस्पॉन्सिबल है वो कॉस्ट सेंटर है। प्रॉफिट सेंटर विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर बोथ रेवेन्यू एज वेल एज कॉस्ट। तो दोनों सेंटर्स की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, और रेवेन्यू माइनस कॉस्ट इज प्रॉफिट, वी नो दैट। तो प्रॉफिट सेंटर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर बोथ रेवेन्यू एज वेल एज कॉस्ट। एंड फाइनली इन्वेस्टमेंट सेंटर, a center which is responsible for investments in the company. A company ke paas bahut sara spare cash ho sakta hai, they want to invest their money in somewhere, unke liye jo responsibility hoti hai use investment center kehte hain. To ek broad heading hai responsibility center, jiske andar aate hain revenue center, cost center, profit center and investment center. So this is how we define the responsibility center. With this, we are done with this chapter called cost classification. इस चैप्टर में हमने कॉस्ट के डिफरेंट क्लासिफिकेशन पढ़े, हमने प्राइसिंग का फॉर्मूला पढ़ा, हमने कॉस्ट का डिफरेंस समझा प्राइसिंग से, एंड फाइनली हमने कॉन्सेप्ट डिस्कस किया रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर का। इस पर्टिकुलर चैप्टर से थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटीज हाई है। फर्स्ट आपको सारे ग्राफ्स आने चाहिए, सेकेंडली आपको एग्जाम्पल्स भी पता होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर एक पर्टिकुलर कॉस्ट दे दें, फॉर एग्जाम्पल द डेप्रिसिएशन ऑफ ऑफिस बिल्डिंग, और आपसे पूछें कौन सी कॉस्ट है, तो आपको पता होना चाहिए। नाउ लेट्स सी हाउ इट इज डेप्रिसिएशन ऑफ ऑफिस बिल्डिंग। वी नो हम फैक्ट्री की बात नहीं कर रहे, तो ये नॉन प्रोडक्शन कॉस्ट है। ऑफिस का डेप्रिसिएशन हमारे प्रोडक्शन से लिंक है, तो ये कॉस्ट कौन सी हुई, नॉन प्रोडक्शन कॉस्ट। तो इस तरह से आपको एग्जांपल्स के साथ समझ में आना चाहिए कि कौन सी कॉस्ट। सो दिस इज एन इंपॉर्टेंट चैप्टर, आगे हम जितने भी चैप्टर पढ़ेंगे ये उसका बेस है। सो दैट्स ऑल अबाउट दिस चैप्टर, एंड आई एम श्योर बाय व्हेन वी मीट फॉर द नेक्स्ट क्लास यू विल बी डन विद दिस चैप्टर थॉरली, सो दैट हम आगे बेस बिल्डिंग कर पाएंगे। सो दैट्स ऑल फॉर दिस चैप्टर, लेट्स मीट वेरी सून वंस अगेन विद द न्यू टॉपिक। Till then, stay tuned. Thank you so much.